नमस्कार दोस्तों, यूएस ओन चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, आज के वीडियो में हम अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं आहूजा के डुअल 15 इंची स्पीकर्स, जो मॉडल है SRX 500। तो दोस्तों, ये एक 400 वाट का एक स्पीकर है। तो ये इसमें दो 15 इंची के स्पीकर्स लगे हुए हैं और साथ में एक कंप्रेशन ड्राइवर भी है। तो चलिए पहले हम इनको खोल लेते हैं, तो उसके बाद आपको दिखाएंगे कि ये इनकी लुक किस तरह की है। तो देखिए, ये काफ़ी अच्छे तरीके से पैक किए होते हैं। दोस्तों, ये देखिए, ये आगे हमारे आहूजा के डुअल 15 इंची स्पीकर्स, जो कि आप देख सकते हैं फिनिश काफ़ी अच्छी है, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी है। क्योंकि आहूजा के स्पीकर्स जो है, तो ग्रिल भी आप देख सकते हैं काफ़ी हैवी गेज की ग्रिल है। तो नीचे की तरफ आप देख सकते हैं आहूजा का लोगो। तो दोस्तों, प्राइस की अगर मैं बात करूं तो ये कोई 35 से 35.5 हज़ार रुपये में आपको मिल जाएंगे, तो जो कि काफ़ी अच्छे प्राइस है। तो दोस्तों, अगर क्योंकि इनमें जो है 200 वाट का स्पीकर लगा हुआ है, तो ये बेसिकली साउंड वगैरह के लिए अच्छे होते हैं। तो अगर आप डीजे वगैरह में इनको इस्तेमाल करना चाहते हैं, तो इसके साथ एक सबवूफर लगाइए तो बहुत ही बढ़िया जो है साउंड क्वालिटी निकलेगी। क्योंकि इनका बेस जो है हाई नहीं है इतना, क्योंकि ये साउंड के लिए बने हुए हैं स्पीकर। तो पीछे की तरफ आप देख सकते हैं ये डुअल XLR इनपुट। तो ये 8 ओम का इनका इम्पीडेंस है और 400 वाट का इनका लोड है। तो अगर आप इनको दोनों को एक साथ चलाना चाहते हैं, तो आपको 1000 वाट तक के एम्पलीफायर में ये बढ़िया चलेंगे। तो ये देखिए, अब हम इसको थोड़ा टेस्ट करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं ये रैक में मैं इनको NX IDEO का जो है 3000 वाट का एम्पलीफायर उसके साथ कनेक्ट करूँगा। तो ये हमारे स्पीक ऑन कनेक्टर्स लग गए हैं। तो दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको किस तरह का ये लगे स्पीकर्स, और साउंड क्वालिटी किस तरह का लगा आपको। तो चलिए, हम कई दोस्त मेरे बोलते हैं कि आप अच्छा गाना नहीं बजाते हो। तो यार, बात ऐसी होती है, क्योंकि यूट्यूब वाले अगर कोई भी हम गाना बजाएंगे तो उसका हमें कॉपीराइट आ जाता है, तो फिर हमें वीडियो हटाना पड़ता है। तो इसीलिए हम नॉन कॉपीराइटेड ट्यून्स वगैरह बजाते हैं। तो ये देखिए, हमारा NX IDEO का एम्पलीफायर जो कि ऑन हो चुका है। तो अभी हम कोई कोई भी अच्छी सी ट्यून बजा के आपको देखेंगे कि किस तरह की इसकी साउंड क्वालिटी है।